अस्सलामुअलैकुम फ्रेंड्स। यूनिक वर्ल्ड की इस वीडियो में आज हम आपके लिए लाए हैं केजीएन गोट फार्म, जो कि बदनावर डिस्ट्रिक्ट धर एमपी में लोकेटेड है। इनके पास जो है इनके गोट फार्म की हम एडवर्टाइज़ कर रहे हैं। आज इनके पास बकरियां फॉर सेल के लिए अवेलेबल है। इनके पास जो है बरबरे, सोजत और दूसरे भी आपको बकरे जो सिरोही वगैरह के रहते हैं वो भी ख़रीदने के लिए इनके पास अवेलेबल मिल जाएंगे। इनका जो गोट फार्म है केजीएन गोट फार्म के नाम से इनका गोट फार्म है और बडनावर एमपी में है लोकेटेड इनका फार्म। जो भी विज़िट करना चाहते हो इन्हें डायरेक्टली कांटेक्ट कर सकते हैं, या फिर ख़रीदना चाहते हो इन्हें डायरेक्टली कांटेक्ट करें। नंबर आपको स्क्रीन पर मिल जाएगा। रेट्स भी इनके जो है वो 300-350 इस तरह से शुरुआत है। तो जो भी इंटरेस्टेड है ख़रीदने में वो ज़हीर भाई को डायरेक्टली कांटेक्ट करें। इंशाल्लाह आपको इनके पास से अच्छी क्वालिटी में ब्रीड्स और बकरे मिल जाएंगे। तो जो भी इंटरेस्टेड है वो इन्हें नंबर आपको स्क्रीन पे मिल जाएगा। व्हाट्सएप या आप कॉल के ज़रिए से इन्हें डायरेक्टली कांटेक्ट कर सकते हैं। बाकी सारी डिटेल्स आपको इन पर्सनल इंशाल्लाह इनसे मिल जाएगी। थैंक्स फॉर वॉचिंग फ्रेंड्स। टू लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब टू आवर यूट्यूब चैनल यूनिक वर्ल्ड।